आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं लेके आई हूँ आपके सामने चॉकलेट केक, जिसे मैं बनाऊंगी माइक्रोवेव में, और वो भी सिर्फ 4 मिनट में। है ना मजे की बात। यानी जब आपका दिल करे या आपके बच्चों का या आपके हस्बैंड फरमाइश करें कि मेरा चॉकलेट केक खाने का दिल चाह रहा है, वो भी तुम्हारे हाथों का, तो आप कहें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, मैं अभी बना के लेके आती हूँ। तो फिर स्टार्ट करते हैं जल्दी से। जाने से पहले मैं एक और बात बताती चलूं कि आज मैं चॉकलेट गनेश भी बना रही हूँ, जो कि चॉकलेट केक के ऊपर लगती है। ठीक, स्टार्ट करते हैं फिर। आप केक में ये सब चीज़ें यूज़ हो रही हैं, इसका बेशक आप स्क्रीनशॉट ले लें या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हर चीज़ मैंने मेंशन कर दी है। ठीक है, सबसे पहले हमने जितने भी ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं उनको मिक्स करना है। 1 कप मैदा लेना है, इसी के अंदर हमने 3/4 कप ही शुगर ऐड करनी है, और हाफ टी स्पून सॉल्ट, और 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर, और 3 टेबलस्पून कोको पाउडर। अब हम इन सबको इस हैंड मिक्सर से पहले मिक्स कर लेंगे अच्छे से। थोड़ा थोड़ा साथ में घुमाते रहें और मिक्स कर लें। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसके अंदर हम ऐड करेंगे 4 टेबलस्पून ऑयल के, या बटर भी ले सकते हैं, वैसे मैं ऑयल ले रही हूँ आज। ठीक है, इसमें ऑयल ऐड किया, और साथ में 2 एग्स, और वो भी रूम टेम्परेचर पे होने चाहिए। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे। वो बॉल मुझे छोटा लग रहा था, तो इसलिए मैंने इसको ये बड़े मिक्सिंग बॉल में से ट्रांसफर कर लिए। ये गरम दूध लेना है, ठीक है, ये भी 4 टेबलस्पून दूध है, तो आप 1 टीस्पून इसमें कॉफी ऐड करें। ये ऑप्शनल है, अगर किसी को कॉफी का टेस्ट नहीं पसंद तो आप ना यूज करें। इसको अच्छे से पहले मिक्स कर लें, और ये दूध थोड़ा सा वार्म है, इसको भी इसी के अंदर हम डाल देंगे। और ये थोड़ा सा हार्ड ही रखना है, क्योंकि ये माइक्रोवेव में जाएगा। सिर्फ इतना करें कि ये आपकी ये टूटे ना दरमियान से। ये देखें, ये पूरी लाइन बने ऐसे, बस। ये इसका बैटर रेडी हो गया। ठीक है, अब हमने क्या करना है कि ये एक शीशे का बाउल लेना है। ये माइक्रोवेव सेफ होना चाहिए। ठीक है, इसको हमने हल्का सा, मैंने इसको ग्रीस कर लिया ऑयल से, और इसके अंदर हम ये डाल देंगे। ये मैंने केक का बैटर इसमें डाल दिया है। अब मैं इसको रखूंगी माइक्रोवेव में। रखने से पहले मैं एक और बात बताती चलूं कि अगर आपका ओवन 8 वॉट का है तो आपका केक 4 मिनट में बेक होगा, और अगर 1000 वॉट का है तो 3 मिनट्स में वो बेक होगा। लेकिन अगर आपको नहीं पता कि वो कितने वॉट का है, तो आपने 2 मिनट के बाद उसे निकाल के देखना है, उसकी कंडीशन के लिहाज से। फिर 1 मिनट और उसे बेक करना है, और फिर निकाल के देखना है, और अगर वो फिर भी नहीं हुआ तो फिर आप 1 मिनट और करें। टोटल आपका 4 मिनट में ये केक बेक हो जाएगा। ठीक है, तो मैं अब इसको माइक्रोवेव में रखती हूँ और फिर आपको दिखाती हूँ कि क्या है। ये देखें, केक बेक हो चुका है, और इसको पूरे 4 मिनट लगे बेक होने में, और ये देखें कितना अच्छा बेक हो गया। ये देखें कितना सॉफ्ट है। अच्छा, एक और, जैसे ही आप इसको निकालें माइक्रोवेव से, आप इसको किसी भी कपड़े से या किसी भी चीज से इसको ढांप दें, या क्लिंग रैप से, कि 5 मिनट के लिए। इससे ये होगा कि केक सॉफ्ट रहेगा। 5 मिनट के लिए इसको आप मैं रख देती हूँ। जब तक वो केक को मैंने कवर करके रखा हुआ है, तो हम चॉकलेट गनेश बना लेते हैं। चॉकलेट गनेश के लिए हमें चाहिए होगा 1/2 कप क्रीम और 1/2 कप ही चॉकलेट। आप कोई भी चॉकलेट ले लें, और उसको मैंने इस तरीके से छुरी से छोटा छोटा काट लिया इसको। ठीक है, अब हम क्रीम को गर्म कर लेंगे। चाहे आप इसको माइक्रोवेव में कर लें 30 सेकंड के लिए, या आप इसको चूल्हे पे गर्म करें, लेकिन इसको डायरेक्ट चूल्हे पे नहीं रखना। आपने चूल्हे के ऊपर कोई भी किसी भी बाउल में पानी डालना है, और उसके ऊपर इसको रख के इसको गर्म करना है। ठीक है, मैं ऐसे वैसे माइक्रोवेव में कर रही हूँ गर्म। ये मैंने 30 सेकंड के लिए क्रीम को माइक्रोवेव में इसको गर्म किया है। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ ये चॉकलेट 1/2 कप, और इसको अब हमने हिलाना है ऐसे। ये आपकी चॉकलेट गनेश रेडी हो गई है। अब हम पहले केक को निकालते हैं। ये देखिए, केक को भी 5 मिनट हो गए हैं। इसको अब हम ऐसे अनकवर करते हैं,
और अब मैं इसको किसी एहतियात से किसी प्लेट में निकालती हूँ। ठीक है, ये देखें मैंने उसको निकाल लिया और ये देखें मैं आपको इससे स्पैचुला से ही निकाला है मैंने, ये आपको मैं दिखा सकूं कि ये देखें ये कितना इस तरह से ये फुल अच्छे तरीके से बेक हुआ है, कितना ये राइज हुआ है। ठीक है, अब ये मैंने इसको इस प्लेट में निकाला। अब ये देखें ये जो मैंने गनाश रेडी की थी, अब मैं इसके ऊपर ये डाल रही हूँ। तो ये देखें आपका इतना खूबसूरत सा केक रेडी हो गया। आप इसको जिस तरह मर्जी डेकोरेट आगे से कर लें। ये देखें केक, और इसके ऊपर मैंने थोड़ी सी जो चॉकलेट पड़ी हुई थी उसको मैंने कद्दूकश करके ऊपर डाल दिया, और ये थोड़े से मेरे पास ये बच्चों के ये जो बिस्किट होते हैं विस्पी वेफेयर टाइप, ये इसके ऊपर वैसे ही मैंने लगा दिया। अब मैं इसको काट के दिखाती हूँ। ये देखें कितना ये इसका क्लोज व्यू, और ये टेस्ट में इतना अच्छा है कि मैं आपको क्या बताऊं कि कोई सोच नहीं सकता कि 4 मिनट में इतना अच्छा केक। ये देखें ये अंदर तक कितना अच्छा पका हुआ है। जी तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। आप इसको जरूर ट्राई करें, और ये इतना यमी है कि कोई अगर खाएगा तो वो यकीन ही नहीं करेगा कि ये सिर्फ 4 मिनट में बना हुआ है। मुझे दुआ में याद रखिएगा, अपना भी ख्याल रखें और दूसरों का भी। अल्लाह हाफिज।